ये हमारे पास पेशेंट है। स्पॉन्डिलाइटिस सर्वाइकल में भी है ये पेशेंट को, जिसमें स्पॉन्डिलाइटिस में नसों के ऊपर सूजन आती है, जिसकी वजह से हेडेक भी हो सकता है, ऑक्सीपिटल पेन भी होता है और माइग्रेन पेन भी होता है। तो ये पेशेंट को देखते ये सिम्टम है कि नहीं। तर डोके दुखते तुमचे, हातामध्ये मुंग्या येते, झोपल्यावर असं गळून येते हात. हातामध्ये मुंग्या पण येते झोपल्यावर। C1 C2 C3 C4 C5 C5 के पास से माइल्ड डिस्क बल्ज भी है। इसकी वजह से ऑक्सीपिटल पेन भी हो रहा है। कधीपासून आहे त्रास? दिवाळीपासून. एक वर्ष झाले का? दिवाळीपासून. दिवाळीपासून। अभी ये पेशेंट का हम स्पाइन मोबिलाइज करेंगे। लेफ्ट साइड में पेन है पेशेंट को। काम काय करता तुम्ही? शेतीत कधी कधी करते, कधी घरचं करते. तर वजन उचलले होते का? आठवत नाही ना आता तसं नेमकं कधी काय अच्छा. करते. ते सुरू कसा झाला होता ते त्रास? मान दुखत होती माझी आईमध्ये, हां, मग पटाला होती ते मी त्याला. मान दुखली नंतर हां, आणि ते वाढून वाढून वाढलं म्हणजे. वाढला। टाइटपना आहे मसल्स में। खाली. हो, थोड़ा दुखते। सर्वाइकल पेन अभी बढ़ती हुई सबसे बड़ी समस्या है। ये कोविड के बाद से, पेंडेमिक के बाद से बहुत ज़्यादा इसके केसेस देखने को मिल रहे हैं हमारे पास। तो इसका जो सबसे बड़ा रीज़न है, मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि कोई एक्टिविटी नहीं करना या फिर ज़्यादा एक्सेसिव एक्टिविटी करना, उसके वजह से ये मसल्स पेन की दिक्कत हो रही है। हालांकि पेशेंट की एज कम है, C6 C7 के पास जो है काफ़ी स्टिफनेस है, तो उसकी वजह से पेन हो रहा है पेशेंट को। मसल्स टाइट है। ये ऑक्सीपिटल पेन है लेफ्ट साइड में।
श्वास घ्या आणि सोडा. श्वास घ्या आणि सोडा. घ्या श्वास.